जतो के जोहार अरे प्लान ने बनाव करा चिकन रोस्ट दिया और तीन वाले खाना तीन ले हटाव दी और आले जतो बेहा मिला लिया कटी का नीट के ले हराव कना और नितो आले यापम बड़ा हुई केना और ना के नितो प्लान बनाव करा आले रोस्ट लगे नोड़े बीरेंद्र नॉय साहाने जरवायदा और नित जैसे इनान ले उदुलदा रोस्टेड चिकन बिना अदो ना रोस्टेड चिकन की बिना लगे नॉय साहाने सिंद्रायदा नोड़े पिया गड्डी ते है हुई कना जैसे कि इनान ले ले लेता कि आले चिकन रोस्टेड ले चुकना तबे नोड़े पिया गड्डी ते ले कना चिकन मिसाल दे अदरक लहसुन पेस्ट चिकन मसाला हल्दी नमक दही बाद में चलन और ये है तीसरा पीस उना पोड़ दबाई मा उना सफा कते एम कना से ना साफ किया सब साफ कर सही बोला था आखिरी में हमने माची से बोले हम पहले सही में माची मेरे पास ना फिर हम कुछ नहीं है फिर हम लेके लगे माचिस नहीं लाया है मत चढ़ा ना अरे उसको उसमें ये करो ना वो पत्थर में लोगों पे ईटा लेकर